अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में रिव्यू करने वाले हमारे पास मीडिया कार्ड है, मॉडल है GTX 960 2GB DDR5 128 बिट और डेक्टेड 12 का ये कार्ड होता है। गीगाबाइट डुअल फैन ये कार्ड है। डिस्प्ले की बात करते हैं चलो, इसमें 2 डीवे और एक HDMI और डीपी पोर्ट होती है। सिंगल 6 पिन पावर कनेक्टेड कार्ड को चलाने के रिक्वायर्ड है। मिनिमम 300 वाट पावर सप्लाई ये कार्ड चलेगा। ये आपकी हर संग गेम चलाएगा, कुछ मीडियम सेटिंग पे, कुछ लो सेटिंग पे। प्राइस के हवाले से बात करते हैं चले तो मार्केट में स्मार्ट की जो करंट प्राइस तकरीबन 19,000 चल रही है, लेकिन अपने कस्टमर ऑफर कर रहे हैं 18,500 18,500 में GTA 960 2GB गीगाबाइट कार्ड मिल जाएगा।